गाइस आज हम बनाएंगे जूस एट होम विद सिर्फ 4 रुपये। सिर्फ 4। अगर आप चाहें तो 2 रुपये में बना सकते हैं। चलिए मैं बताती हूँ आपको क्या क्या सामानों की ज़रूरत है। यही सामानों की आपको ज़रूरत है। ग्लास में थोड़ा काला नमक या सफ़ेद नमक। आपको देखो 1 रुपये का 1 रुपये का 1 रुपये का 1 रुपये का, तो 4 रुपये होगा। आप चाहें तो 2 रुपये बना सकते हैं लाइक दिस। लेकिन मैं 4 रुपये का बना रही हूँ क्योंकि मेरे को ये पूरी बोतल भरनी है। इसको कूटने के लिए हमें चाहिए होगी औखली, और हमें इसको बोतल में भरने के लिए ये चाहिए होगा। ये मैंने घर पे बनाया है होममेड। जैसे पानी चला जाएगा इसमें, तो फिर लेट्स स्टार्टेड दी जूस। तो हमें ना इन रैपर्स को फाड़ देना है। चलो फाड़ते हैं जल्दी से। इसको डालना है। तो कहाँ से फटेगा? दोनों टॉफ़ी हो गई हैं। आपको ना हाजमोलो को ऐसे कूटना है, जमीन पर लगा के जितना कूट दो उतना। तो अभी मैं इनको कूट लेती हूँ। पाउडर हो गया। हमने एक को ब्रश कर लिया। अब हम दूसरे को भी कर देते हैं। इसमें से ना आपको एक हाजमोले को बचा देना है। अगर आप चाहें तो उसका पाउडर भी बना सकते हैं, क्योंकि लास्ट में मैं सोच रही थी पाउडर बना के वो ड्रिंक के ऊपर डाल देंगे। अगर आप चाहें तो हाजमोले की जगह पल्स टॉफ़ी और जलजीरा भी डाल सकते हैं, लेकिन टेस्ट अलग अलग हो जाएगा। चलो फिर करते हैं क्रश। तो हमने अब दोनों पैकेट्स का पाउडर कर लिया है। तो फिर अब हम इसमें डाल देते हैं जल्दी से। ग्लास में डालना है जिसमें आपने टॉफ़ी डाली थी। तो मैं ये वाला भी डाल देती हूँ। अंदर से कुछ ऐसा लग रहा है। अब हमें इन टॉफ़ीज़ को कट कूट देना है। चलो कूटते हैं। और सबसे मेन बात, आप इसमें पानी भी डाल सकते हैं और स्प्राइट भी डाल सकते हैं। सो गाइस मैंने पाउडर बना लिया। मैंने ना थोड़ी सी पल्स टॉफ़ी रहने दी है ताकि मज़ा आ जाए। अब इसके अंदर पानी डाल देते हैं। सो गाइस जूस कम, गन्ने का जूस ज़्यादा लग रहा है। अब हम इस बॉटल में ट्रांसफॉर्म कर लेते हैं। हमने बोतल में भर लिया। अब इसे शेक इट अप कर लिया। तो हमारा जूस बन के तैयार है। चलो इसे टेस्ट करते हैं। टेस्टी है बहुत, झूठ नहीं बोल, बना के देख लो। बाय।